ये 3 गैजेट्स आपके लिए बहुत यूजफुल होंगे, लेकिन इससे पहले आप स्कूल जाते हैं तो वीडियो को लाइक करें और कॉलेज जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नंबर 1, अल्टीमेट पोर्टेबिलिटी। यह सिर्फ एक किचन नहीं बल्कि आपका नया मिनी पावर बैंक है। लाइटनिंग या टाइप सी प्लग के साथ यह छोटा गैजेट आपकी चार्जिंग की टेंशन खत्म कर देगा। नंबर 2, अपने घर को स्मार्ट और सुरक्षित बनाए। यह डिजाइनर फ्रिज लॉक आपके अलायंस की लुक को खराब किए बिना उसकी सुरक्षा सुनिश्चित करता है। मॉडर्न होम के लिए एक जरूरी गैजेट। नंबर 3, जेब में समा जाने वाला पोर्टेबल सीलर। यह पॉकेट साइज गैजेट एक पावर हाउस है। बैटरियां डालो और किसी भी प्लास्टिक पैकेट को मिनटों में सील कर दो। हर मॉडर्न किचन के लिए एक जरूरी गैजेट।